Assalamualaikum everyone, कैसे हैं आप सब? Welcome to another vlog. Before starting my video, kindly if you have not subscribed my channel तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दें and don't forget to hit the like button. Now let's start the video. आज जो रेसिपी आप सबके साथ में शेयर करूंगी उसका नाम है टिक्का मैक्रोनी। और टिक्का मैक्रोनी बहुत ही ज़बरदस्त बनती है और ये अगर मेरे स्टाइल से बनाएंगे, जो मेरी रेसिपी है उसको फॉलो करके बनाएंगे तो आपको बहुत मज़ा आएगा। तो आप नोट करते जाइए। आप देख सकते हैं मैंने कैनन्स का एक बड़ा पैकेट भी रखा हुआ है, वो टॉपिंग और फिलिंग के लिए भी यूज़ होता है। तो मैं ये इसमें ऐड करूँगी। ये चंक्स की तरह होता है क्यूब्स में। तो ये बहुत ही मज़ेदार बनती है ये रेसिपी। आप लोग भी फॉलो कर सकते हैं। अगर आप चाहें तो पैकेट के पीछे जो रेसिपी है उसे फॉलो कर लें, लेकिन ये है मेरा स्टाइल। आप देखते जाइए, नोट करते जाइए। देगची के अंदर मैंने पानी जो है बॉईल होने के लिए रख दिया था ताकि अच्छा सा पानी बॉईल हो जाए। और साथ ही आप देख सकते हैं मैकरोनी, जब तक पानी अच्छा सा बॉईल होगा उसके बाद ही हम मैक्रोनी ऐड करेंगे ताकि ये एकदम से बॉईल होना स्टार्ट हो जाए। और इसका मैक्सिमम टाइम होगा 10 to 15 मिनट्स बॉईल होने का। अब आप ये देख सकते हैं जो पैकेट मसाला है, यानी ये जो मसाला है मिक्स मसाला, ये पैकेट के अंदर ही होता है साशे। तो हमें और मसाले लेने की ज़रूरत नहीं है, ये काफ़ी होता है। तो आप देख सकते हैं पानी जो है बॉईल हो चुका है। अब मैं सारी की सारी मैक्रोनी इसमें ऐड कर दूँगी। जैसे ही देगची में मैंने ये ऐड की है मैक्रोनी, तो इसमें स्लो अब ये पकना स्टार्ट होगी, यानी बॉईल होना स्टार्ट हो जाएगी। और ये आप देख सकते हैं बॉईल होना स्टार्ट हो गई है। अब इसमें जो चीज़ें इस पॉइंट पे डलेंगी वो आप देख सकते हैं, थोड़ा सा सॉल्ट है और थोड़ा सा ऑयल है। तो ये मैं अब इसके अंदर ऐड कर दूँगी। रीज़न ये है कि ये आपस में जुड़े ना मैक्रोनी। तो आप इसके अलावा अगर विनेगर है तो वो भी डाल सकते हैं, लेकिन मैंने ये दो चीज़ें ऐड की हैं तो ये इससे जुड़ेंगी नहीं, ये बहुत अच्छे से बॉईल हो जाएंगी। ये आपके सामने है, आप इसको फॉलो करते जाइए। और आप देख सकते हैं कितनी अच्छी खिली खिली सी अलग अलग सी मैक्रोनी जो है बॉईल हो चुकी हैं। अब मैंने इसे ठंडे पानी में रख दिया है ताकि इसके ऊपर ठंडा पानी जैसे ही डलेगा तो ये और ज़्यादा खिल जाएंगी और ये बिल्कुल नहीं जुड़ेंगी। तो आप देखते जाइए, नोट करते जाइए। अब हम आ जाते हैं सेकेंड स्टेप की तरफ, जो कि है इसका मसाला रेडी होगा। मसाला जो है हमें यमी सा रेडी करना है। तो इसके लिए मैंने ले लिया है 2 अदद प्याज। प्याज के बगैर तो कोई मसाला ही नहीं बनेगा। 2 अदद मैंने टमाटर ले लिए हैं, इसके बगैर भी मसाला बिल्कुल नहीं बनेगा। और साथ में मैंने शिमला मिर्च ली है ताकि बहुत ज़बरदस्त सी मज़ेदार सी मैक्रोनी बन जाए, रेडी हो जाए। तो जनाब सबसे पहले मैं ऑयल लूँगी और ऑयल के बाद मैं ज़ीरा ऐड कर दूँगी ताकि ये बहुत अच्छा सा ज़ीरे का फ्लेवर इसमें आए। ये जनाब मेरी अपनी रेसिपी है, इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको भी मज़ा आएगा। तो मैं अब ज़ीरा भी ऐड कर रही हूँ। और जैसे ही ज़ीरा थोड़ा सा इसमें पकना स्टार्ट हो जाएगा, खुशबू आना स्टार्ट हो जाएगी, तो मैं ये सारी वेजिटेबल इसमें ऐड कर दूँगी। ज़ीरे के बाद मैंने इसमें प्याज ऐड कर दी है और मैं इसे ब्राउन नहीं करूँगी। साथ में ही मैंने वेजिटेबल भी ऐड कर दी हैं और मैं बिल्कुल इसे भूनूंगी नहीं क्योंकि मुझे फ़्रेश लुक चाहिए। और साथ में जो मैंने आपको बताया था कि कॉल्सन के पैकेट के अंदर ही साशे में मौजूद होता है मसाले का, तो मैंने हाफ़ लिया है क्योंकि बहुत तेज़ मसाले होते हैं। तो मैंने बस ये हाफ़ पैकेट लिया है। और साथ में जो मैंने आपको बताया था कैनन्स का पैकेट लिया है मैंने, जो फिलिंग और टॉपिंग के लिए काम आता है। तो मैंने इसको मैक्रोनी के अंदर भी डाला है और ये बहुत यम्मी बनता है। आप लोग भी इस रेसिपी को फॉलो कीजिएगा, ये बहुत ज़बरदस्त बनती है और ये मेरे तरीके से बनेगी तो बहुत ही लजीज और मज़ेदार बनेगी और आपको भी यकीनन पसंद आएगी।
कैनेंस की जो ये टॉपिंग और फिलिंग है इसको ज़्यादा मज़ीद पकाने की ज़रूरत नहीं होती क्योंकि ये ऑलरेडी कुक्ड होती है। अब मैं इसके अंदर सारी की सारी मैक्रोनी ऐड कर दूंगी जो बॉईल करके मैंने रखी थी। अब आप देख सकते हैं कि ये मैक्रोनी जो है कितनी खिली खिली है। इसकी रीज़न आपको मैं बता दूं, जब ये पानी बॉईल हो रहा था मैंने मैक्रोनी ऐड की थी, उसके बाद मैंने सॉल्ट और ऑयल ऐड किया था, तो उसकी वजह से ये कितनी खिली खिली है आपके सामने। अगर वो मैं ऐड नहीं करती तो ये आपस में जुड़ जाती तो बहुत ही अजीब सा लुक आता। तो अब मैं मिक्स करना स्टार्ट कर रही हूँ और ये बिल्कुल रेडी है। अब जो है इसे मज़ीद 2 से 3 मिनट के लिए मैक्रोनी को मैं मिक्स करूँगी इन स्पाइसेस के अंदर और वेजिटेबल्स के अंदर, ताकि बहुत अच्छा मिक्स हो जाए और बहुत यमी सी रेडी हो जाए, वरना कहीं ना कहीं फ्लेवर रह जाएगा तो वो मज़ा नहीं आएगा। तो बहुत अच्छे से मिक्स करना है इसे, तो बिल्कुल लो फ्लेम पर ताकि ये जले ना। और जनाब ये आपके सामने बिल्कुल रेडी है और अब आपको मैं डिश आउट करके दिखाऊंगी और आप सबसे इजाज़त चाहूँगी। दुआओं में मुझे याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।